हेलो गाइज़, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में। और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन में जब आप अपने फ़ोन में अलार्म सेटिंग करते हैं तो आपका जो अलार्म है वो नहीं बजता है, यहाँ पे आपको प्रॉब्लम आती है। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आपको जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे गाइस, जब आप अलार्म सेटिंग करते हैं तो आपके फ़ोन में अलार्म नहीं बजता। इसका एक ही रीज़न हो सकता है, या तो फिर आपने अलार्म जो है सही से सेटिंग नहीं किया हुआ होता है, या तो फिर आप AM की जगह PM में सेटिंग करते हैं। यानी कि आप अलार्म सेटिंग तो कर लेते हैं, टाइम यहाँ पे सेटिंग कर लेते हैं, बट गाइस यहाँ पे आप जो है AM PM जो है आप सही से देख नहीं पाते हैं, और जिसके वजह से आपके फ़ोन में अलार्म नहीं बजता है। तो जब भी आप सेटिंग करते हैं टाइम, तो यहाँ पे आप सही से देखिए, यहाँ पे टाइम को सही से सेटिंग करिए, और उसके साथ साथ यहाँ पे आपको AM और PM को भी सेटिंग करना है सही से, और यहाँ पे आपको डन पे क्लिक करना है। तो जिसके बाद दोस्तों आपके फ़ोन में जो है अलार्म सेटिंग मतलब कि हो जाएगा, और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और साथ ही साथ आप अपने फ़ोन में अलार्म रिंगटोन भी सही से सेटिंग करिए। अगर आपने जो है धीरे धीरे आवाज़ वाला रिंगटोन सेट किया हुआ रहता है तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है। और इस तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। उसके बाद अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो यहाँ पे आपको ये जो अलार्म का एप्लीकेशन होता है उसको आपको जो है लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एप्लीकेशन इन्फॉर्मेशन पे जाना है। एप्लीकेशन इन्फॉर्मेशन पे आने के बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज पे जाना है, और उसके बाद आपको सबसे नीचे में क्लियर डाटा का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करके इसका डाटा आपको क्लियर कर लेनी है, क्लियर डाटा कर देना है। तो उसके बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और इसी तरीके से आप सब लोग जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।